know who is the most powerful woman in this room? Yes, can anyone answer? Yes, it is you. You are the most powerful woman here right now. Women are brave, strong, hard workers, problem solvers, counselors, listeners, supporters, resilient, multitaskers, kind, compassionate, loaded with love. They also have a very strong sense of intuition. And last but not the least, women is the backbone of the family. These qualities are worth celebrating. But दूसरों की सहायता करने से पहले स्वयं अपनी सहायता करनी पड़ती है. Help yourself before helping others. Without much delay, I invite Dr. Mona Parmar, a consulting homeopath, a counseling psychologist practicing since 23 years, an ex-assistant professor at Srimati CMP Homeopathic Medical College for 13 years. Ma'am has done MSc in counseling psychology. I request ma'am to take over and guide all the women here. Thank you, Shweta. So, good morning, one and all. So, let's start with one thing that we just celebrated Women's Day 3 days back. So that day, everybody was happy and everybody started saying that aaj to mummy ko aaram dena chahiye kyunki Women's Day hai. Khana bahar se mangao, sab kuch karo. But the next day, everything is the same, old routine. Yes. So, what happens here is that not only others, but we as women also neglect our health. सुबह खाना बनाना है, बच्चों के लिए टिफिन पैक करना है, मला आज जमणार नाही, डॉक्टर मी एक्सरसाइज करू शकत नाही कारण मुलांचं टिफिन पॅक करायचंय. व्हॉट हॅपन्स टू देअर हेल्थ? इट गोज फॉर अ टॉस बिकॉज देर इज नो एक्सरसाइज, नो प्रॉपर डायट, नथिंग. सो युअर आय एम टू हेल्प यू ऑल टू बी अवेअर ऑफ द कंडिशन्स विच आर प्रिव्हेलिंग राईट नाव इन मोस्ट ऑफ द विमेन and to help you to understand how to correct that through our diet and lifestyle changes. So to start with, I would want to know that, I would rather say that past few years you all must be knowing about two things which we all have got knowledge from, and these are the two things: Google Baba and WhatsApp University. So we have whatever condition we suffer, we immediately Google, and for every smallest condition the end result is cancer. Kuch bhi padho, cancer pe hi end hota hai. Patients come to me, doctor mala cancer zala hai ka? Are nahi baba, simple acidity hai. Are you understanding? So please don't be foolish. Please start understanding that there are things which you have to understand, that what is right and what is wrong. Everything on Google cannot be correct. If you put a proper word and understand it, then you'll be able to diagnose it. Okay, so we go ahead. So these are the top issues regarding women's health. We'll start understanding each one. PCOD. Now I think all of you must be knowing about PCOD. This is polycystic ovarian disease. अगर मैं simple शब्दों में समझाऊं तो it's like जो ovaries होते हैं, जो अंडाशय होते हैं, उसमें एक पानी जैसा fluid जैसा एक swelling आ जाता है जिसकी वजह से irregular menses होते हैं, irregular periods होते हैं, वजन बढ़ जाता है, hirsutism. Hirsutism मतलब यहाँ पे face पे बहुत सारे बाल आ जाते हैं. तो ये सारे सिम्टम्स है, ओबेसिटी होती है, तो ये सारे सिम्टम्स पीसीओडी में दिखते हैं. मोस्टली फ्रॉम द एज ग्रुप ऑफ 16-17, जैसे टीनेज के एज ग्रुप में ये बहुत ज्यादा पाया जाता है. बट ऐसा नहीं है 35-40 इयर्स के भी लोगों को पीसीओडी होता है. इसमें बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं, बट दिस इज मोर रिलेटेड टू हार्मोनल चेंजेस. बट इट इज नथिंग, देयर इज नो कॉज टू इट. मतलब आप पूछोगे कि अरे मेरे खाने के वजह से पीसीओडी हुआ है, ऐसा नहीं है. पास्ट 23 इयर्स बैक व्हेन आई पास्ड आउट, पीसीओडी के बहुत कम केसेस थे, बहुत ही कम, हार्डली. बट नाउ इट्स लाइक एवरी अदर फीमेल गेट्स पीसीओडी. जो भी देखो, इट इज नॉट समथिंग वेर यू हैव टू टेक हॉर्मोन्स,
If you correct your diet properly, if you give a proper nutritional diet for yourself, for your daughter also, it can be corrected, but hormones are not the choice, because they are artificial hormones which are given to you, and they eventually, people get ovarian cancer, people get breast cancer because of that, and eventually you bloat up. So these are the symptoms which you will find in PCOD cases. Now breast lumps. This is something which people ignore to the fullest. Now there are a few swellings or few lumps in the breast which you ignore and you feel that, is it supposed to be addressed? I had a patient, if I tell you, a 50-year-old female comes to me with chronic cough. Khansi thi usko. So she came to me, she said allergic cough hai, pura case diya. Case khatam hote, she is telling me, मैडम मला तुम्हाला एक सांगायचं आहे, मला छातीमध्ये एक छोटीशी गाठ आहे. तर मी विचार करत होती त्याला काय काय टेन्शन सारखं आहे का. आय सेड टेल मी व्हॉट अबाउट इट, टेल मी समथिंग मोर, व्हॉट हॅज हॅपन्ड. सो देन शी टोल्ड मी, आय सेड लेट मी एक्झामिन. आय इमिजिएटली एक्झामिन्ड, यू वॉन्ट बिलीव, आय सेड दिस वीक इटसेल्फ यू हॅव टू गेट युअर सेल्फ टेस्टेड. आय गॉट हर टेस्टेड अँड शी वॉज हॅव्हिंग कार्सिनोमा ब्रेस्ट. We got her tested, we got her operated, and she was saved because it was not in a very bad condition. The stage was still stage 3. So then that is the importance of awareness. Agar pata hi nahi hai, to hum usko correct kaise karenge? Because agar nahi pata hota hai, ignorant hai, to wo cheez aage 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 badhti jati hai, uska fir baad mein jaake repercussions, matlab jo uska effect hota hai, wo bahut hi bura hota hai. Then we say that, अरे किसी ने बताया नहीं. ओके, सो दैट इज, सो ये द फर्स्ट है फाइब्रोएडिनोमा. दिस इज वेरी कॉमन, इट्स बिनाइन, मतलब ये कैंसरस नहीं होता है. बहुत सारे फीमेल्स में देखा गया है. पेनलेस होता है, पर गांठ जैसी लगती है. इफ एट ऑल गांठ जैसा फीलिंग आए, तो गेट योर सेल्फ टेस्टेड. एज इन देर आर टू टेस्ट, वन इज सोनोमैमोग्राफी, दैट इज sonography of breast, that is called sonomammography, and another thing is mammography. Now sonomammography is done for people, for females who are unmarried, who are pregnant, who are lactating mothers. Why? Because it's only the sonography waves which are going through that, whereas mammography is done for females who are above 40, because mammography includes the magnetic waves. Okay, so these are the few conditions. Breast cyst, again, and breast benign fibrocystic masses. Now I'll talk about phyllodes. This is a particular, ये ऐसी गांठ होती है जो सबसे fast grow होती है. मतलब छोटी सी गांठ आपको suppose आज पता चली है, अगर आप इसको 6 महीने तक कुछ भी नहीं करते हो, तो it will fill up the entire breast. And though it is benign, मतलब ये cancerous नहीं है, पर फिर भी इसमें ये पूरा ब्रेस्ट फिलअप करने के वजह से मैस्टेक्टोमी करना पड़ता है, मतलब ब्रेस्ट निकालना पड़ता है. जबकि मतलब जबकि ये कैंसरस नहीं है, फिर भी ब्रेस्ट निकालना ही पड़ता है, बिकॉज देयर आर 1% चांसेस दैट दैट कैन बिकम कैंसरस. ओके, नाउ ब्रेस्ट कैंसर, एज यू ऑल नो, दैट कैन बी पिक्ड अप थ्रू मैमोग्राफी. नाउ दीज आर द थिंग्स वेयर पीपल से कब चेक करना है, एंड पीपल हु आर साइकोटिक रोज चेक करने लगेंगे. दैट इज नॉट द thing. You are supposed to check your breast 4 to 5 days after your menses, but once a month, and that too with slippery soapy hands. When you are taking bath in the bathroom, that time you are just, when the shower is on, with the soapy hands you just feel the breast, because that is the time with soapy hands you will be able to pick up even the smallest lump. Okay, so that is easier for you. Otherwise, with visualization, with inspection, if there is any kind of discharge, if there is any kind of growth there which is visually seen, all that has to be seen in the mirror and then checked it. But whatever, all said and done, you, if you pick up anything like that, you please go and visit your doctor. Okay, now these are the types of breast cancer screening test. Breast examination, ultrasound, as I told you, sonography of breast, mammogram. Breast MRI is done but not very frequently. If at all a swelling is picked up, then breast biopsy is the next step.
मतलब बायोप्सी करने के बाद ब्रेस्ट का एक छोटा सा टिश्यू निकालते हैं, टिश्यू निकालने के बाद वो टेस्टिंग के लिए भेजते हैं, वो अंडरस्टैंड कि ये कैंसर है या फिर नॉर्मल बिनाइन है। अगर बिनाइन है तो उतना ही पार्ट निकालना है कि रेडिएशन देना है, विच इज नॉट कैंसरस। ओके, अंडरस्टैंड दैट पार्ट। स्टेजिंग इज, इफ एट ऑल द स्टेजिंग इज टू हायर, थर्ड फोर्थ स्टेज है, तो उसके हिसाब से रेडिएशन और कीमोथेरेपी डिसाइड होता है। Am I going too fast or what? You're able to understand? Yeah. Thanks. So this is another condition that is called as osteopenia and osteoporosis. सब में अभी के जो हम जो current scenario में जो रह रहे हैं, अपना जो lifestyle है, 90% of people suffer from this. But we are absolutely unaware. मतलब खूब पाट दुखते हैं, माझे हाथ दुखते हैं, पाय दुखते हैं, कंबर दुखते हैं, आणि हे सतत दुखत असतं, रोज रात्री पाय दुखतात, मुलगा पाय दाबतो, मुलगी पाय दाबते, चालायला सांगतो आम्ही त्याच्यावर, दॅट्स नॉट गोइंग टू हेल्प। ऑस्टिओपिनिया अँड ऑस्टिओपोरोसिस आर कंडिशन्स दॅट इज कॉल्ड एज, सी बेसिकली एव्हरी बोन हॅज अ डेन्सिटी, मतलब एक मास होता है, डेन्सिटी बोन का एक डेन्सिटी होता है, तो वो जो डेन्सिटी जब कम होने लगती है, तो वो डेंसिटी जब कम होने लगती है उसको ऑस्टियोपिनिया बोलते हैं, और वो जब बढ़ जाती है तो वो ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है। ये ऐसा कंडीशन है कि अगर ऐसे कंडीशन में आप गिर गए, छोटा सा भी चोट लगा, तो हड्डी टूटने वाली है। दैट इज, यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट, बिकॉज योर बोन्स बिकम वेरी वेरी फ्रेजाइल। सो स्टार्ट टेकिंग केयर ऑफ योर सेल्फ, बिकॉज वन थिंग आई टेल एवरी वुमेन, दैट नोबडी will take care of you, you are there to take care of everybody. पूरे घर का हम ध्यान रखते हैं, हम जब बेड पे गिरेंगे तो कोई ध्यान नहीं देता है, मतलब माइनस से काय करायचं ऐसे बोलेंगे, समझ में। तो यू हैव टू टेक दैट ओनर्स कि भाई मुझे अपना ध्यान देना है, क्योंकि मेरे लिए कोई नहीं बैठा यहाँ करने के लिए। ओके, बच्चा बीमार है तो सूप बना के देते हैं ना हम लोग, हम बीमार रहते तो कोई देता है? So understand this, very important, take care of your health. So osteopenia and osteoporosis, the difference is very evident. Now in this, if at all you pick up this, the treatment, I'm not talking greatly about all the treatment, because treatment is mainly for osteoporosis or osteopenia, you need to take calcium, you need to take proper diet which has calcium. Now I'll go ahead with that, later on we'll see. So these are the basic causes, emotional stress, hormones, soft drinks, alcohol, outside food has ruined our life past two decades, because the way we eat, if you remember 25-30 years back, I don't know, probably there are few people who are in that particular generation, we used to I also come in that category, ma'am. So that time, if you remember, I remember at least, wo jo cauliflower khate the na, उसका स्वाद और अभी के कॉलीफ्लावर का स्वाद बहुत अलग है, मतलब लगता है कि कुछ खा रहे हैं, ठीक है। दैट टाइम वी नेवर हैड दिस मैगी फैगी, कुछ भी नहीं था, कुछ भी नहीं था, रोटी सब्जी खाओ, दाल चावल खाओ, भूख लगा तो रोटी खाओ बस, और कुछ नहीं मिलता था कि भाई ये मैगी बना के दे दिया, पास्ता बना दिया, नथिंग लाइक दैट। बिस्किट्स भी बहुत कम थे, बहुत कम थे, मारी और ये पार्ले जी, दैट्स इट। अभी तो अपना बच्चा एक बिस्किट बोलता है तो ओरियो आ गया, मैं फिर जिम जैम आ गया, एवरीथिंग। हाँ, बच्चा एक मांगता है, हम पांच देते हैं। सो दैट्स हाउ थिंग्स आर नाउ, बट वी कांट रन अवे फ्रॉम इट, दैट्स हाउ पीपल आर लिविंग नाउ। ओके, सो ऑस्टियोपोरोसिस प्रिवेंशन, डेफिनेटली न्यूट्रिशन इज द फॉरमोस्ट थिंग, एक्सरसाइज, यू ऑल हैव, आई डोंट थिंक, just tell me how many people do exercise regularly? Kitne? 3, 4, 5? 5. We have a crowd of I think 25 people. So exercise karna bahut bahut important hai. Exercise ko 15 minute bhi nahi lagega agar shuruaat karoge to. Hum kya karte hain? Usse zyada important kya hai? Subah WhatsApp check karna. सकाळी उठल्या फोन घ्या आणि चेक करा कोणी माझा मेसेजचा जवाब दिले की नाही दिलं तर अरे का नाही दिलं, फेसबुकवर पोस्ट टाकले होते किती लाईक्स आले,
That is our main motto now. But if you think broadly, what are we doing? We are ruining our own health. So just take out 15 minutes and do simple exercise. You don't need to go to gym. You जो पीटी में सिखाते थे ना स्कूल में, उतना भी कर लोगे ना तो बहुत हो जाएगा. याद करो अपने पीटी टीचर को और याद करो 1, 2, 3, 4 भी करोगे तो बहुत है, बट करो. ओके, सो वी गो अहेड एंड हैबिट्स. डेफिनेटली अवॉइड स्मोकिंग, अल्कोहल ड्रिंकिंग. इफ यू पिक अप एनी सिम्टम यू नीड टू कंसल्ट अ डॉक्टर. और एक चीज है, लोग ना डॉक्टर से ज्यादा केमिस्ट पे विश्वास करते हैं. अरे डॉक्टर मला ताप आला होता ना, मी केमिस्ट कडे गेले, तिकडे विचारलं तर है क्या बुखार का दवाई दो ना, उसने मेरे को 2 रुपये का दवाई दिया, हो गया ताप उतरला, आता मला बरं आहे. ये क्या तरीका हुआ बताओ? दिस इज नॉट द वे. दे आर नॉट डॉक्टर्स, दे आर नॉट गोइंग टू डायग्नोज, दे आर नॉट गोइंग टू अंडरस्टैंड. बिकॉज इफ यू गेट एनी साइड इफेक्ट बिकॉज ऑफ दैट वन टैबलेट, your health is gone for a toss. Okay. Definitely vitamin D supplements are important. Now calcium and vitamin D both are very important for your health and diet. I always tell people that if you don't want to drink milk, that's fine, but eat supplements which are rich of calcium. You can eat banana, you can eat more of millets, nachni. That is very important. We'll further see about it. Now this is again a very important and very common condition, recurrent vaginal infection. Safed pani yete, khaj yete, ani constantly mala burning feeling hote. It might be while urinating also, it is definitely a vaginal yeast condition. What happens is that our vagina has a particular pH. Matlab ek type ka condition hota hai where it is acidic basically. अगर वो पीएच से हट जाता है तो वहां पे इन्फेक्शन चालू हो जाते हैं. नॉर्मल बैक्टीरिया होता है अपने वजाइना में, बट इफ द बैक्टीरिया इंक्रीजेस देन दैट कॉजेज इन्फेक्शन. ओके, सो इट कैन बी ड्यू टू रिकरेंट यूज ऑफ एंटीबायोटिक्स. सर्दी बुखार हुआ है, एंटीबायोटिक ले रहे कॉन्स्टेंटली 15 दिन में, महीने में, दैट डेफिनेटली कॉजेज सच काइंड ऑफ रिकरेंट वजाइनल इन्फेक्शन. And weak immune system. If you constantly keep on eating antibiotics every month, your immune system is going for a toss, because antibiotics has no role to play in viral infection. Let me tell you that. Viral infection में antiviral होता है. जैसे हमने COVID में सबने antiviral लिया है. Antibiotic is for bacterial infection. पर normal allopaths, they give antibiotics for each and everything. So it's your body finally. You can't keep on popping everything whatever is given. You have to understand certain things that every time taking antibiotics is not going to help. Okay? Vaginal hygiene, as I said, you have to maintain the normal vaginal pH is around 4. How to improve vaginal pH balance? You need to drink at least 8 to 10 glasses of water. That is around 3 liters every day. पेशेंट को पूछती हूँ पानी कितना पिया, पता नहीं कितना बॉटल पिया. मैं बोला बॉटल सब अलग अलग साइज की आती है, 1/2 लीटर, 1/2 लीटर, 1 लीटर, नहीं इतनी छोटी आती है ना वो, 1 लीटर ये उतना ही होता है डॉक्टर, उतना उससे ज्यादा पीने को नहीं होता है. उल्टी सारखं वाटतं जास्त पिलं तर. अरे उल्टी सारखं वाटलं की कसं पण वाटलं, यू हॅव टू ड्रिंक 3 लिटर्स, 2.5 एट लिस्ट, अदरवाईज यू आर Now you will not understand. If at the age of 30 you might not understand, but later on 35-40 you will start experiencing symptoms. You might get constipation, you might get lot of other conditions. Urinary tract infection very common if you drink less water. Okay, avoid processed food. That is definitely, I will say that you have to avoid processed food. Jam, sauce, mayonnaise, cheese, all these are processed food. हमारे रोज के शाम के खाने में थोड़ा सा चीज ग्रेट कर दिया, थोड़ा सा मेयो डाल दिया, चांगलं चवचवीत वाटतं ना, म्हणून आपण टाकायचंच. बच्चे वही खाते, पर हम भी तो बच्चे थे ना, तभी हम खाते थे ना नॉर्मल, वो हमने अभी ऑप्शन दिया है. See, the thing is, we are only spoiling. If we have a daily routine and a discipline, ये नहीं मिलेगा तो नहीं मिलेगा. We are not going to revolt.
it is we who have thought that array, this is like, you know, it's easy, chalo bana diya, tasty ho gaya. But you can make other things also which are tasty. Now coming to lifestyle disorders, definitely lifestyle disorders are rampant. मतलब हमारे रोज के लाइफस्टाइल के वजह से हमको इतनी सारी बीमारी होती है, हाइपरटेंशन होता है, ओबेसिटी है, डायबिटीज है, बहुत सारे कंडीशंस है जो हम बहुत अच्छे से इग्नोर करते हैं, बहुत रॉयली इग्नोर करते हैं. मतलब साल में या दो साल में कभी कोई टेस्ट करवाया था डॉक्टर? टेस्ट तो याद नहीं है मेरे को कभी टेस्ट करवाया था. लाइक 4-5 साल हो गए रहेंगे. अच्छा रिपोर्ट दिखाओ, ते माहित नाही कुठे गेलं, टाकलं कुठे तरी, माहित नाही, ते आम्ही चेंज केलं नसलं टाकून दिलं. अरे डोंट डू दॅट. यू हॅव टू गेट युअर सेल्फ इन्व्हेस्टिगेटेड एटलीस्ट वन्स अ इयर टू अंडरस्टँड हाऊ युअर बॉडी इज. हम बाकी सब चीजों पे कितना खर्चा करते हैं, जस्ट अंडरस्टँड दॅट. शॉपिंग करना है हमको एक सेकंड भी नहीं लगता है अमेजोन पे जाके चेक करने को कि क्या है, चलो मंगा लिया, डन. बट डू वी अंडरस्टैंड दैट आवर हेल्थ इज इंपॉर्टेंट, वी नीड टू इन्वेस्टिगेट आवर सेल्स, हाउ फ्रीक्वेंट वी नीड टू इन्वेस्टिगेट. वी डोंट थिंक अबाउट ऑल दिस. आई एम नॉट सेइंग दैट वी आर रॉन्ग, बट इन दिस रेस ऑफ रनिंग समवेयर गॉड नोज वेयर, वी आर एब्सोल्युटली निग्लेक्टिंग आवर हेल्थ. सो I think the next slide you will understand well. That's what we all are doing. Eat whatever you want. If anyone tries to lecture you about your weight, eat them too. So we do this. Diet and exercise, as I told you, this is a pyramid actually. We are supposed to eat lot of vegetables, but कौन भाजी properly खाता है? Tell me very frankly. अच्छा इतने सारे लोग भाजी खाते हैं? ओके, द एक्चुअल थिंग इज रोटी कम होनी चाहिए और भाजी ज्यादा होनी चाहिए. दाल होना चाहिए प्रॉपरली. दाल भी हम लोग बहुत ऐसा टच एंड ईट वैसा वाला होता है बहुत सारे लोगों का. दाल शुड बी 1 कटोरी दाल बिकॉज इट इज प्रोटीन. गुड, इफ पीपल आर डूइंग इट वेरी गुड. सो एक्सरसाइज इज अ मस्ट एज यू आर सीइंग. I don't think any of us are doing all this. कुछ भी नहीं करते हम लोग. Skipping करता है कोई? भूल गए skipping तो करता है कोई? Very good. Okay. Now this is very important. 2023 has been declared as a year of millets. So India has proposed to UN and UN has given this permission. It has declared as India to be a global hub for millets. So if at all entire nation, entire world is talking about millets, why are we not talking about millets? Millets are nothing but apna jawar, bajra, nachini, simple foods. In fact, they are called as poor man's food. Do you know that? ये जो रास्ते पे जो काम करते हैं ना, उनके bones बहुत strong होते हैं. एक तो पहली बात sun मिलता है direct, and they eat nachini. बड़ा बड़ा रोटी खाते हैं नाचनी का, हाँ जवार का, बाजरी का, नाचनी का. एंड दे आर कॉल्ड एज सुपर फूड्स बिकॉज दे हैव लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स. मतलब वो खाने से आपका शुगर लेवल नहीं बढ़ता है और प्लस साथ में इट हैज लॉट ऑफ प्रोटीन्स एंड लॉट ऑफ फाइबर. उससे कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा आपको, आपका डाइट, आपका बॉडी का इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा रहेगा. डज नॉट हैव मोर ऑफ शुगर्स. वीट ऑन द अदर हैंड, हम लोग सब गेहूं का ही रोटी खाते हैं. Wheat on the other hand is, what is it called as? It's a gluten. So abhi jaise bahut it's come as a very, everybody is like gluten free. A gluten free but gluten free hai kya? Gahun ke aate ko side pe rakho ya apna maida side pe rakho, jo bhi banana hai aapko wo ye millets se banao. To aapko agar cookies banani hai to you can make cookies out of nachni ka aata also. I make myself for my daughter. नाचनी के cookies घर पे बन सकते हैं, ये सब बन सकता है, कुछ time नहीं लगता है इसमें. Another thing which I want to mention, I'm not mentioned is white sugar. White sugar is very very harmful. Please do not use white sugar. If you want to use, you can use jaggery, you can use honey. Even for your tea, you can use jaggery powder. Don't use white sugar. White sugar, the way it is processed and it causes lot of hyperactivity in children. If your child is very very hyperactive, see where the sugar is going.
sugary foods जो हम लोग देते हैं, अरे बाबा डोनट दे दिया, केक दे दिया, ये दे दिया, वो दे दिया, all that causes and it becomes a complete missing of sugar. Everything, मतलब जितना sugar अगर उतना बच्चे में जाएगा तो उसमें hyperactivity होने ही वाली है and people land up into having attention deficit hyperactive disorder. If you must have heard, बच्चा एक जगह पे बैठता ही नहीं है, उसका अटेंशन यहाँ वहाँ डाइवर्ट होता है. क्यों? बिकॉज ही इज हैविंग दैट प्रॉब्लम. ओके, सो मिलेट्स किनोवा अगेन, बट इट्स अ वेरी कॉस्टली मिलेट. एज आई टोल्ड यू, हेल्दियर चॉइस बिकॉज इट्स अ कोर्स सीरियल. जैसे हमारा राइस और वीट वैसा नहीं है, इट्स अ कोर्स सीरियल, तो ज्यादा फाइबर लगता है अपने मुंह में. मतलब यू फील दैट अरे इट इज सो च्यूई. नाचनी का भाकरी बनाने को कितने लोगों को आता है? जवारी का भाकरी. हाँ, सो यू शुड नो हाउ टू मेक अ भाकरी एंड ईट इट. किसी के लिए मत बनाओ, खुद के लिए तो बनाओ एटलीस्ट. सो डू दैट बिकॉज इट्स वेरी हेल्दी फॉर यू, फॉर एवरीबडी. इनफैक्ट दिस इज अ मेजर प्रॉब्लम विच आई एम गेटिंग एवरी डे. साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर, स्ट्रेस हैज बीन सो वेरी एविडेंट इन ईच एंड एवरी पेशेंट विच वी, आई बीइंग अ होम्योपैथ, our proper, if I talk about homeopathy per se as a science, we believe that every disease originates from stress. कुछ भी पकड़ लो, कुछ भी ले लो. आज से 25-30 साल पहले allopaths were not believing. They were not believing, frankly speaking. Now, they, कुछ भी अगर recurrent हो रहा है, recurrent headache हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो the first thing they say that stress हुआ है आपको. पर उसका क्या इलाज है? What they give is anxiolytics. Anxiolytics मतलब they will decrease your anxiety. And once this you start getting used to that, you will end up into becoming so drowsy. मतलब लिया और नींद आने लग गई, you are in your own sweet world. Don't do that. Common anxiety and depression is people come to me. If I talk about anxiety and depression, COVID has been the root cause of many people having depression. I had a patient recently. She was suffering from COVID depression and anxiety. How, you will be surprised to know. After lockdown got over, everything, 8 months back, she came to me and she is saying ke manesh ne doctor hu ghar ma hu ne, so every person who comes to my house, I will make that person go to the bathroom, नहा के बाहर आओ, कपड़ा जाएगा वॉशिंग मशीन में, सब कुछ प्रॉपरली सैनिटाइज 10 बार, सब नल वल धो के. इतना करती थी ना कि हस्बैंड वेंट मैड कि तू कर क्या रही है. मतलब अगर नारियल पानी आता है तो उठाएगी, नारियल का पानी निकालेगी, उसको बाहर रखेगी, हाथ धोएगी. सबसे ज्यादा तो शी टोल्ड मी कि अगर मुझे दो चीज खरीदने जानी है ना डॉक्टर, चाय पत्ती और शक्कर, तो दोनों का बॉटल निकालती हूँ मैं, दोनों का ढक्कन खोल के रखती हूँ, फिर शक्कर और चाय पत्ती लाती हूँ, उसको खाली करती हूँ, फिर उसको फेंकती हूँ. मतलब सच सिस्टमेटिक, ऐसा वो रोबोटिक जैसा लगता है. निकालती हूँ, फेंकती हूँ, फिर हाथ धोती हूँ, फिर नहाने जाती हूँ, और फिर बंद करके. दिस इज अ प्रोसीजर. शी हरसेल्फ नोज दैट दिस इज रॉन्ग, बट शी वॉज सो मच बर्डन्ड विद दैट स्ट्रेस कि नहीं, अगर नहीं करूंगी तो कुछ हो जाएगा. And she was going crazy with that. And you won't believe, this went to such a height that she said, I want to commit suicide. Itna zyada. And then later on, then she said that, but if I talk about, it's a very ironical thing. Jaise ghar se bahar nikalti hai, everything she forgets. Matlab ghar se bahar niklegi to sab normal. Kuch bhi nahi, no mask, nothing. But jaise ghar mein pair rakhegi to sare sab rules apply hote hai. Maine bola, ye kya hai? Matlab, what are you doing with yourself? She said, I know I am doing wrong, but I can't help it. So this is how depression and anxiety has made people suffer so much. I always tell people, stop trying to make everybody happy. You are not a chocolate. So, वो हम ना उसी इसमें भाग रहे हैं. अरे तिला तिला वाइट वाटेल असं नाही सांगायचं. तिला किती वाइट वाटलं असणार. I will say sorry to her. And she told me this. Why did she tell me this? ऐसा नहीं बोलना चाहिए था. Constant worrying चालू ही है. Constantly it keeps on bothering you. You keep on brooding and sulking. वही दिमाग में चल रहा है. Husband अलग से बात कर रहा है, हम कुछ और ही सोच रहे हैं. So and that definitely affects
your relationship with your husband. Because you are thinking about a third person, and that third person is entering in your life, which has no meaning at all. मतलब हम झगड़ा कर रहे हैं और हम किसी तीसरे के लिए झगड़ा कर रहे हैं, क्यों? जिसका कोई मीनिंग ही नहीं है लाइफ में. ओके, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज. बहुत सारे लोगों को बहुत सारे न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज होते हैं. विटामिन B12, विटामिन डी, हेयर फॉल और ड्राई स्किन. पीपल कम टू मी, बहुत हेयर फॉल हो रहा है, ड्राई स्किन है, ड्राइनेस ऑफ माउथ है, पानी बहुत बार बार पीने का मन हो रहा है. दीज आर सिम्टम्स ऑफ B12. नेल्स कीप ऑन चिपिंग ऑफ. ओके, एंड टायर्डनेस, वीकनेस एंड टायर्डनेस. दे फील इमेंसली टायर्ड एंड थोड़ा सा भी काम किया तो थकान लगती है, सीढ़ी चढ़ने पे थकान लगती है. ट्राई टू अंडरस्टैंड दैट योर न्यूट्रिशन इज गोइंग हे वायर. यू हैव टू करेक्ट दैट. यू हैव टू अंडरस्टैंड वॉट यू हैव टू ईट. प्लस यू हैव टू टेक सर्टन सप्लीमेंट्स. हर चीज शायद आप डाइट से नहीं करेक्ट कर पाओगे, तो आपको सप्लीमेंट्स लेने ही पड़ेंगे. कैल्शियम, विटामिन डी, B12 लेना ही पड़ेगा. उसका ये मत सोचो कि अरे यार ये तो लाइफ लॉन्ग है, कौन लेगा टैबलेट, कौन लेगा, बोर होता है, आज भूल गए, छोड़, नहीं मन हो रहा है लेने का, इससे तो ये होता है, वो होता है. अरे इससे सबसे सबसे ज्यादा मुझे आता है ये, कैल्शियम लूंगी तो मोटी तो नहीं हो जाऊंगी ना. अरे भाई नहीं होगी मोटी, व्हाट आर यू बॉदर्ड, मोटी तो नहीं हो जाऊंगी, मैं एक्सरसाइज नहीं करना है. समझ में आया? तो दैट इज द होल अंडरस्टैंडिंग, बिकॉज ऑफ यू आई शुड नॉट बिकम फैट. This is since COVID time, मोबाइल बढ़ गया, लैपटॉप बढ़ गया, constant work from home वाले लोग ऐसा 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 कर करके neck is gone. People come to me, हाथ तक मुंग्या है तहत, फोन पन पकड़ेला होतना है. और 18-year-old boy comes to me and tells me कि मेरे को हाथ में फोन नहीं उठाने हो रहा है. Past 15 days the mother is saying, past 15 days the boy has not gone to this college. Why? Because he is constantly watching mobile. ये करने से neck is gone. I have not heard this 25-30 years back. ये नहीं सुनने मिलता था, क्योंकि तब mobile नहीं था. Because mobile is like, you know, you are constantly engaged, and this when you use, your muscles and your nerves are constantly under that stress and tension. तो ये भी नहीं है ना, हम लोग तो बैठते हैं तो घंटा घंटा पर, दो दो घंटा सीरीज चालू हुआ तो चालू ही हुआ, एक के बाद एक, एक के बाद एक, मजा आता है ना उसमें. सीरियल खत्म नहीं होना चाहिए, चालू ही रहना चाहिए. जब मम्मी बुलाई और फिर अपना खाना खा लिया, अरे आई वाला जेवण दे, ओ थाम थाम, ये थाम जरा 5 मिनट का बगू दे, वैसा होता है. तो देन इन दिस एक्सरसाइज अगेन इज वेरी इंपॉर्टेंट. इन दिस इफ यू गो टू अ न्यूरोलॉजिस्ट और इफ यू गो टू अ ऑर्थोपेडिक सर्जन फॉर सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस, अगेन दे विल गिव यू नर्व टॉनिक्स. Or they'll give you a medicine which will help relieve the pain in the nerve. As a homeopath, I will not recommend that. Why? Because they contain sedatives. I hope you understand sedatives. Sedatives matlab, they will put you to sleep and they will tell you a particular time. 8 baje raat ko le lena. Why? Because it will take 12 hours to act. So, agar aap raat ko 10-11 baje loge, to dusre din 12 baje tak aise aise se nashe mein hi ghumoge. Because you will feel that zombie feeling is already there. Okay? So I will never recommend. I definitely personally feel that homeopathy works very well. But definitely treatment lies on you, how you decide and how you understand things. But I personally feel that homeopathy helps a lot in cervical spondylosis and at the same time lumbar spondylosis. Lumbar spondylosis again is the same thing where you constantly have a lot of stress in the back. Plus there are people who get back spasms. सडनली, मतलब काम कर रहे थे मैं ऐसे ही झुकी और सडनली बैक में कैश आया. दैट इज अगेन व्हाई इट हैपेंस, बिकॉज द मसल्स आर कॉन्स्टेंटली इन दैट स्ट्रेस. सडनली इट पुल्स बिहाइंड एंड देन यू एक्सपीरियंस अ कैच. होम्योपैथी वर्क ब्यूटिफुली, यू डोंट नीड टू टेक पेन किलर्स. आई हैव ट्रीटेड एंड अ बिगेस्ट मिथ इज दैट होम्योपैथी टेक्स लॉट ऑफ टाइम. अरे अगर स्पाजम आया तो मैं 4 साल थोड़ी लगाऊंगी उसको ठीक करने में. आर यू अंडरस्टैंडिंग? आई नीड टू ट्रीट दैट पर्सन इन अ डे. Then only he'll believe in me, and that's how homeopathy works. So we give it as a frequently, very frequently. Again, I would say, the posture is very important.
पीपल हैव अ हैबिट ऑफ ऐसा ऐसा बैठ के स्टूप करके दे डोंट हैव अ करेक्ट टेबल और अ चेयर टू सिट इवन फॉर स्टूडेंट्स इफ योर पेरेंट्स यू नो दैट योर चाइल्ड इज सिटिंग इन अ रॉन्ग मैनर प्लीज करेक्ट दैट पोस्चर नाउ इटसेल्फ व्हाई बिकॉज एज दे ग्रो द पोस्चर विल डेफिनेटली कीप ऑन डिटीरियोरेटिंग बिकॉज दैट्स अ काइंड ऑफ हंचबैक दे विल हैव द पोस्चर विल डिटीरियोरेट ओके स्लीप डिप्राइवेशन अगेन एज आई सेड नेटफ्लिक्स चालू होता है तो हमको पता ही नहीं चलता दो बज गया तीन बज गया तो अभी उसको बंद करना है आई ऑलवेज टेल माई पेशेंट्स के भाई सोने अगर 12 बजे जाना है तो 11:30 बजे मोबाइल बंद करके साइड पे रख दो बिकॉज इफ यू कॉन्स्टेंटली सी दैट ब्लू लाइट टिल यू गो टू स्लीप यू आर नॉट गोइंग टू स्लीप बिकॉज योर माइंड इज एक्टिव वो कॉन्स्टेंट एक्टिविटी में जाता है तो मतलब ही नहीं है वो फोन ही देखते रहोगे तो फिर नींद नहीं आएगी देन दे कम टू मी एंड से दैट झोपना ये मी 3 वाजतापर्यंत जागे होते का झोपना ये अरे बट यू आर नॉट पुटिंग योर सेल्फ टू स्लीप यू आर नॉट अलाउिंग द बॉडी टू रेस्ट माइंड तो पूरा एक्टिविटी में है अरे उसमें क्या हुआ रहेगा आगे उसे मारा रहेगा उसको मर्डर हुआ ये हुआ वही सब दिमाग में चलता रहता है इफेक्ट्स ऑफ स्लीप डिप्राइवेशन इरिटेबिलिटी कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट मतलब ये सब जो अपना कॉग्निटिव बिहेवियर है हमको जो पता चलता है वो अंडरस्टैंड थिंग्स कॉग्निशन जो बेसिकली बोलता है अगर कोई बात कर रहा है आपसे तो यू शुड बी अवेयर दैट व्हाट ही इज टॉकिंग यू आर सडनली लॉस्ट देयर इज कंफ्यूजन पीपल कम टू मी से दैट फॉरगेटफुलनेस हो गया है वो बोला था कुछ काम मैं दूसरे रूम में गई वो भूल गए मैं क्या काम करने का था आई फॉरगॉट सो फॉरगेटफुलनेस इज वेरी कॉमन इन पीपल हु हैव लॉट ऑफ क्राउडिंग ऑफ थॉट्स मतलब ये भी करना है वो भी करना है इसने ऐसा बोला ये है वो है कॉन्स्टेंटली मतलब थॉट्स बंद ही नहीं हो रहे चालू ही है दैट हैपन्स With sleep deprivation. Sleep deprivation is nothing but I hope you all understand sleep deprivation is not insomnia. मतलब नींद आती है पर पार्ट पार्ट में आती है You are deprived. Basically you don't get a proper sleep. Now for a good sleep, definitely all these things you have to observe. Caffeine, coffee again can just make you so alive. You will not feel sleepy at all. Coffee नहीं पीना है अगर रात को भी आदत है तो कॉफी मत पियो इफ यू हैव अ हैबिट रात को कॉफी पीने की आदत है डोंट हैव इट इट विल नॉट मेक यू स्लीप बिकॉज इट हैज दैट पर्टिकुलर कैफीन जिससे माइंड अलर्ट हो जाता है स्ट्रेस डेफिनेटली हैवी फूड रात के टाइम पे अगर हैवी खाना खाते हो तो उससे भी स्टमक इज ब्लोटेड एंड डेफिनेटली यू विल नॉट गेट स्लीप ब्लू लाइट तो ना ही है अगेन इफ आई टॉक अबाउट कंफर्टेबल बेड ये जो सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस जैसे मैंने बताया पीपल हैव अ हैबिट ऑफ यूजिंग ऐसा वो बड़ा वाला फ्लफी पिलो है ना ऐसा नरम वाला असं आतमध्ये असं गेलो की असं खुशीत असं झोपायला चांगलं वाटतं डोंट डू दॅट इफ व्हॉट हॅपन्स इज दॅट युअर अलाइनमेंट ऑफ युअर नेक इज कम्प्लीटली डिस्टर्ब जो नेक का अलाइनमेंट रहता है ना वो डिस्टर्ब हो जाता है उसके वजह से नेक पेन होने लगता है यू मस्ट हैव ऑब्जर्व कि रात को कोई अलग पोजीशन में सोया था ना इसलिए दर्द होने लग गया दैट इज बिकॉज ऑफ दैट पिलो सो व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू यूज अ पिलो विच इज फर्म एंड फ्लैट मतलब नरम नहीं होना चाहिए फर्म होना चाहिए और फ्लैट होना चाहिए ओके योर हेड शुड नॉट सिंक इन दैट्स द होल आइडिया ओके सो Before this, as I spoke about all the conditions, lastly, I would speak about menopause. Menopause is not a disease. Menopause is a basic physiological phenomena. Every female experiences that. It is natural and it can be artificial. Natural is something where you get menopause from the age group of 43 to 50 or 52. And artificial is something where if at all you have fibroid. If you have some irregular menses, very profuse menses, because of which you have to remove the uterus, then the body automatically creates an artificial menopause. What is artificial menopause? All the hormones which are supplying to the uterus and the ovaries, they stop. And once they stop, all your other regulation comes to a standstill. Wahi ruk jata hai. So what happens is that calcium is a major supplement or what I say that decreases to a very bad condition why that's the reason why people of menopausal age experience back pain bone pain all the joint pains
knee pain. All this is very common. Perimenopausal, मतलब मेनोपॉज के आजू बाजू का जो टाइम है वो, और मेनोपॉज. हॉट फ्लशेस अगेन बहुत लोगों को होता है. सडनली गर्मी हो रही है, सडनली ठंडी लग रही है, बाकी लोगों को ठंडी लग रही है पर अपने को फैन चाहिए पूरा फास्ट. हॉट फ्लशेस कॉमन इन मेनोपॉज. सो दो इट इज नॉट अ डिजीज, इट इज जस्ट अ कंडीशन इन योर बॉडी बिकॉज ऑफ विच यू आर एक्सपीरियंसिंग दिस. इफ यू ईट हेल्दी, इफ यू वर्कआउट प्रॉपरली, there are things which can be smoothened out very beautifully. So understand for the fact that this is an entire phase of your life where things are going to change, your mood is going to change, you might experience a lot of anger issues, aggressiveness, all that is common, but you have to handle yourself as you handled before, now also you have to handle yourself. Lastly, this is a tip for all you mothers. First thing is understand the fact that your children are growing up mentally as well as physically. Okay? You must be having kids of the age group of 9, 10, 11, 12, 13, 14. What happens is that once the child starts growing, the body starts growing, he or she experiences lot of stress. They go through lot of hormonal imbalance. They go through lot of physical understanding of their own body. So they will be in an aggressive state. Unko gussa aayega, unko aisa feel hoga ke baat nahi karni hai. Wo sab feel hoga. In that particular scenario, you as a mother, you as a parent should understand that you have to be patient and you have to be calm. First thing, every lot of mothers, they come to me and say that hari chokri bahut patli hai doctor. या फिर मेरी बेटी बहुत बहुत मोटी हो गई है डॉक्टर, 12 साल के इसमें इतनी बड़ी औरत जैसी दिख रही है. यू आर टॉकिंग दिस इन फ्रंट ऑफ योर डॉटर. डोंट डू दिस बिकॉज व्हाट हैपेंस इज यू हैव स्पोकन बट व्हाट इम्पैक्ट दैट इज क्रिएटिंग योर ऑन योर चाइल्ड यू डोंट इवन नो इट बिकॉज दैट एज ग्रुप यू मस्ट हैव एक्सपीरियंस दैट दे हैव स्टॉप टॉकिंग टू यू. इतने बच्चे होते हैं जो ये 12, 13, 14 साल के ना धीरे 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 बोलना कम कर देते हैं. अपने को लगता है अरे मेरी बेटी तो अभी थोड़े साल पहले ही तो बराबर थी, कितना बड़बड़ करती थी आके, ये झाला तेज झाला स्कूल में जाओ, क्यों नहीं बोलती है. दे विल नॉट बिकॉज दे हैव अ डिफरेंट वर्ल्ड. सो अंडरस्टैंड दैट फैक्ट. और हर चीज में रिएक्ट करना जरूरी नहीं है, कभी कभी चुप भी रहना पड़ता है. दैट्स व्हाई इट इज स्पीच इज सिल्वर बट साइलेंस इज गोल्डन. सो इफ दे कम एंड यू नो यू एज मदर विल पिक अप कुछ गड़बड़ हुआ है, तभी नहीं पूछना है, जस्ट गिव देम अ शोल्डर कि ठीक है कैसे क्या हुआ, कुछ हुआ क्या. अंडरस्टैंड वन थिंग, हमको सुबह से रात तक हमारे पास बहुत सारे लोग हैं बात करने के लिए, शेयर करने के लिए, बट व्हाट दे हैव ओनली अस एज पेरेंट्स. हम सबसे पहले, हाँ, और दूसरी बात यह है कि उसके फ्रेंड मत बनो, वो उनको नहीं अच्छा लगता है. तू मेरी फ्रेंड नहीं है क्योंकि तू मुझे जज करेगी, हाँ, कि मैंने ये गलत किया, क्यों किया ऐसा, तुझे बोला था ना ऐसा नहीं करने को, क्यों किया, क्यों बोलना है. हाउ यू लिसन टू योर फ्रेंड. फ्रेंड से बात करते हैं ना फोन पे, फ्रेंड को ऐसा बोलते हैं क्यों किया, वो बोलती है आप सुनते हैं ना. तो वैसे ही बच्चे को भी सुनो, उसको टाइम दो, बहुत गुस्सा मत हो जाओ. अगर वो गुस्सा है ना तो तुम अपना एजिटेशन और गुस्सा दिखा के क्या प्रूव कर रहे हो फाइनली, कि भाई अरे मैं तेरे से ज्यादा पावरफुल हूं, मैं जैसा बोलूंगी वैसे ही करने का. अभी का जनरेशन बहुत बदल गया है. और ये मत बोलते रहो कि हम तो छोटे थे तो हम ऐसे थे, ने फलाने थे, ने दिन के थे, ने हम तो हमारी माँ को कुछ नहीं बोलते थे, अभी तो तड़ तड़ जवाब आता है. मत बोलो, तभी था अपने पास फोन. हाँ, अगर तब अपने पास फोन होता तो हम भी ऐसे ही बिहेव करते. तो मत बोलो, कंपेयर मत करो, स्टॉप कंपेयरिंग बिकॉज कंपेरिजन इज द वर्स्ट थिंग. इफ यू डोंट नो, इवन इफ यू कंपेयर पियर्स, मतलब पियर्स तो छोड़ो, इवन इफ यू कंपेयर सिबलिंग्स, तुझा भाई भाऊ कितनी स्मार्ट है, बरोबर अभ्यास करतो, तुला काय झालंय, वेड्यासारखा असं इकडे तिकडे फिरत असते, अभ्यास नाही करत, क्यों भाई, सब है बरोबर है, इंडिव्हिज्युअल है. One of my co-parent in my daughter's school, she said that मेरा बेटा मेरे को आके बोलता है मैं फेल भी हो जाऊंगा,
टेंथ में अगर तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, मैं कुछ ना कुछ तो कर ही लूंगा। अरे मैंने वो ये देखा था यूट्यूब पे, अनुपम खेर 9th फेल है, तो किया था उसने। लाइक मदर इज कमिंग एंड टेलिंग मी कि वो मेरे को ये दिखा रहा है। मैंने बोला भाई बराबर है, ही इज ट्राइंग टू टेल यू दैट आई एम एन इंडिविजुअल, आई नो हाउ टू सर्वाइव। और अगर हमको नहीं पता तो मैं एक चीज बता देती हूँ, अपने बच्चे बहुत स्मार्ट है, बहुत ज्यादा स्मार्ट है। दे नो देयर फ्यूचर, दे नो व्हाट दे वांट टू डू, दे नो हाउ टू सेव मनी, दे नो एवरीथिंग मोर देन व्हाट वी नो। तो स्टॉप नैगिंग देम, गिव देम सम स्पेस, गिव देम अ टाइम टू अंडरस्टैंड। इफ दे आर क्राइंग ऑन समथिंग, जाके बार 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 क्या हुआ क्या हुआ, वो ऐसे लगता है कि वो सास आके बोलती है ना, देखा केला, वो सास जैसा फीलिंग आता है उनको। तो मेरी सास मत बन जाए, आते तेरी सास के साथ तू हैंडल कर। Are you understanding? So that's how. And then lastly, see, and plus, be a role model to your child. जो तुम करोगे ना, वो तुम्हारा बच्चा वही करेगा। तुम अगर किसी के साथ बुरा व्यवहार करोगे, तुम्हारा बच्चा वही तुम्हारे साथ करने वाला है, इतना पक्का पकड़ लो। So you have to behave properly. If you fight with your neighbor, the child is going to fight with his friend. क्योंकि वो तो देख रहे हैं ना, मेरी माँ को ऐसा कर रही है, बराबर कर रही है, इतना मस्त तेरी भांडू नाली तिकड़े बरोबर ती जिंकली पण वही पण भांडू शकते। यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट यू आर फाइनली। एंड वो जो छोटे रहते हैं ना 5-6 साल वाले, उनको इतना नहीं समझ में आता है। जब 10-11 साल वाले होते हैं ना, उनको बराबर बत्ती चमकती है कि माँ मेरी ऐसा कर रही है, पप्पा मेरा ऐसे कर रहे हैं, पूरा दिन फोन पे, तो मैं भी रह सकता हूँ, क्यों नहीं रह सकता हूँ, तू पहले पप्पा ने बोल, मैंने नहीं बोल। वो होता है, हाँ, छोटा बच्चा आजकल तो पैदा होते ही मोबाइल लेके, आई थिंक द फ्यूचर जनरेशन इज गोइंग टू, दे आर गोइंग टू कम आउट विद द मोबाइल। अब बोलो, दैट्स हाउ द जनरेशन इज। एंड यू सी द थिंग इज, ये हम नहीं बार बार बोल सकते कि पहले ऐसा था अभी ऐसा है, ये आगे फ्यूचर बहुत ऐसे अलग होने वाला है, तो फिर वही चीज को पकड़ के बैठेंगे तो नहीं चलेगा। यू हैव टू अपग्रेड योरसेल्फ, यू हैव टू अंडरस्टैंड थिंग्स। पर यही कंडीशन में हम अपने पेरेंट्स को कैसा ग्राउंडेड रखें, उनको कैसा हम्बल बनाए, उनको कैसे अच्छे से हम अपने अच्छे थॉट्स दें, वो सब आपको समझना है, बिकॉज वो इम्पोर्टेंट है एज पेरेंट्स एज पेरेंटिंग। तो थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग अ पेशेंट लिसनर, थैंक यू सो मच।